हेलो फ्रेंड्स, मम्मी की तबीयत खराब है और पापा चाय बना रहे थे। पापा बाबू को खिला रहे हैं। पंसु अभी दूध ला रहा है चाय बनाने के लिए। दूध तो खत्म हो गया है। तेरी मम्मी उठ के बैठ गई है। बाबू कह रहा है ये देखो, ये कह रहा है दीदी दीदी, और मम्मी उठ के बैठ गई है। पापा ने मम्मी को दवाई दी है एक और, ये खाएंगे अभी। इतनी सीरप इतनी दवाई ला रहे, कुछ भी आराम नहीं आ रहा। बोलो तो क्या बोलो, जवाब ही नहीं आ रहा। जब टाटी आती है ना, जब बोलती है, जब ये मम्मी टाटी आती है जब बोलती है बहुत जोर से। अरे बोलती नहीं हो, जब खाती हो पंच खा नीचे चलाती नहीं है, जब नीचे नहीं होती, नीचे होती तो। चाय ले आया बंसू, पापा भी ले आए चाय दोनों। और बाबू तो बैठ के बाहर देख रहा है। अब पापा ने बंद कर दी है, ये दोनों बाहर चल। मम्मी तो बैठ कर दवाई निकाल रही। एकदम खराब है। पापा आप क्या कर रहे हो? हैं? क्या कर रहे हो? पापा खाना खा रहे हैं वहीं पे और चाय बना रहे हैं दोनों। और वंशु वो ठोक रहा है। और आज की मौसम पहले ही खराब था, अभी भी है। और ये क्या है? दीदी दीदी, हमारी वीडियो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, पूरी देखो। दिखाया मैंने कहा दी उसकी। बाबू बाबू आप आ रहे तो खेलने में लगे हैं, और एक तो वो लेट के क्या कर रहे हैं। चलो अंदर। जो काम कर रहे हैं ना उसमें फोकस करो।